क्या आंवला के बारे में आपको पता है? रोजाना सुबह आंवला के जूस लेने से शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। सर से लेकर बाल तक की तमाम बीमारियों को दूर करती है। अगर हो रहे हैं आपके भी हेयर फॉल तो आज की आंवला के जूस की रेसिपी, आज की आंवला के शॉर्ट्स की रेसिपी को पूरा देखें। शुरू करते हैं आज की हेल्दी जूस की रेसिपी। क्या आपको पता है आंवला में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं जो बाल स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। फॉल को रोकने के लिए आंवला के साथ अगर पुदीना को मिलाकर जूस बनाई जाए, आंवला और पुदीने दोनों में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं। इनके जूस को पीने से बालों में पोषण मिलती है और बालों की ग्रोथ बढ़ती है, बालों का झड़ना बंद हो जाती है। आंवला के जूस में अदरक अगर मिलाई जाए, अदरक इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। अगर आपके बाल ज़्यादा झड़ रहे हैं तो सबसे पहले इम्यून सिस्टम को ठीक करना होता है। आंवला के जूस में अदरक को मिलाकर अगर जूस को बनाई जाए तो आपके बाल का झड़ना, पेट की तमाम बीमारियों को दूर करती है। मैं आपको बताऊंगी आंवला के जूस को बनाने के लिए आंवला, अदरक, पुदीना, काली मिर्च कितनी क्वांटिटी मिले, एक गिलास जूस में कितने आंवला, अदरक और पुदीने डाले जाते हैं। तो मैंने 2 शॉट्स बनाने के लिए 2 आंवला, 8 से 10 काली मिर्च, आधी टुकड़ी अदरक की 2-3 स्टीम को भी लिया है। इससे आंवला की जूस बहुत हेल्दी बनती है, सुपर फूड बनती है। हमने अदरक, आंवला को कट कर लिया है। मिक्सर ग्राइंडर में सारे इंग्रेडिएंट्स को डालकर बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेंगे। आंवला के जूस के साथ अगर काली मिर्च को मिलाई जाए तो काली मिर्च पेट की तमाम बीमारियों को दूर करती है। होने के कई कारण हो सकते हैं। हेयर फॉल होने के कारणों में एक कारण डेंड्रफ होती है। डेंड्रफ अगर हो जाए तो आमतौर पर लोग काली मिर्च को स्किल पे लगाते हैं। तो स्किल पे लगाने से ज़्यादा फ़ायदा आप उसके जूस को बना करके पिए। तो आज की ड्रिंक को आप इस तरीके से अगर बनाओगे तो आपके हेयर फॉल होना तो बिल्कुल ही बंद हो जाएंगे। तो अगर आंवला के जूस के फ़ायदे की जाए तो अगर आपके ब्लड शुगर बढ़ गए, अगर कोलेस्ट्रॉल बढ़ गए तो आप अगर चाहे तो मॉर्निंग में 1 गिलास आंवला के जूस, इस ड्रिंक को इस तरीके से अगर बनाकर 1 महीने तक ले लेंगे तो आपके शुगर कंट्रोल हो जाएंगे, कोलेस्ट्रॉल जड़ से खत्म हो जाएंगे। लीजिए, आपसे बातों बातों में आंवला की जूस हमारी तैयार हो चुकी है। तो चलिए आंवला के जूस को सर्व कर लेते हैं। हजारों गुणों से भरपूर आंवला की जबरदस्त वाली रेसिपी आपको कैसी लगी? आज की सुपर फूड आंवला की रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं? आंवला को ऐसे ही अमृत फल नहीं कहा जाता है। गुणों से भरपूर आंवला की जूस को, आंवला की रेसिपी को अगर आपने 1 महीना कंटिन्यू लिया तो आपके हेयर फॉल बंद हो जाएंगे, स्किन में ग्लो वापस आ जाएगी। आंवला के शॉर्ट्स में हमने अदरक को भी डाला है। अगर आपके गले में प्रॉब्लम हो रही है तो अदरक में जिंजरोल नामक तत्व पाए जाते हैं जो कि झंझनाहट से तमाम गला की बीमारियों को दूर करती है। तो लीजिए, आज की सुपर फूड, सुपर हेल्दी अमृत फल आंवला के शॉर्ट्स, आंवला के जूस तैयार हो चुकी। आज की आंवला के जूस, आंवला के शॉर्ट्स आप कहाँ से देख रहे हैं? सुपर फूड आंवला अमृत फल के जूस की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर करें और मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसे क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग यूट्यूब फैमिली।